इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पीके न्यूज पर। दोस्तों, यूँ तो बारिश होती रहती है, लेकिन अगर हम कहें कि आसमान से चांदी की बारिश हुई है तो शायद आपको यकीन नहीं होगा। जी हाँ, इन दिनों बिहार के सीतामढ़ी के सुरसंड में आसमान से चांदी की बारिश होने का दावा किया जा रहा है। इतना ही नहीं, लोग उस चांदी को लूटने के लिए भी अफरा तफरी मचा रहे हैं। हालांकि इस खबर में कितनी सच्चाई है या नहीं, इस बारे में तो अभी बात नहीं किया जा सकता है, लेकिन लोगों के बीच चांदी की बारिश देखने का गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। बिहार के सीतामढ़ी के सुरसंड में इन दिनों चांदी ही चांदी की बात हो रही है। लोग चांदी लूटने के लिए सड़कों पर निकल पड़े हैं। इतना ही नहीं, कटोरा लेकर भी चांदी बीन रहे हैं। माना जा रहा है कि यहाँ सड़कों पर भारी मात्रा में चांदी है, जिसकी वजह से लोग इसे लेकर जा रहे हैं। हैरानी की बात यह है कि ये चांदी पूरी तरह से शुद्ध है और ये बिल्कुल छोटे छोटे आकार में गिरती हुई नजर आ रही है। लोगों ने इस पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद इसकी छानबीन की जा रही है। यूँ तो बारिश होती रहती है, लेकिन अगर हम कहें कि आसमान से चांदी की बारिश हुई है तो शायद आपको यकीन नहीं होगा। जी हाँ, इन दिनों बिहार के सीतामढ़ी के सुरसंड में आसमान से चांदी की बारिश होने का दावा किया जा रहा है। इतना ही नहीं, लोग उस चांदी को लूटने के लिए भी अफरा तफरी मचा रहे हैं। हालांकि इस खबर में कितनी सच्चाई है या नहीं, इस बारे में तो अभी बात नहीं किया जा सकता है, लेकिन लोगों के बीच चांदी की बारिश देखने का गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है। लोगों ने इस पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद इसकी छानबीन की जा रही है। चूँकि बिहार से बिल्कुल नेपाल सटा हुआ है, ऐसे में तस्करी के मामले से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। ऐसा अनुमान है कि चांदी की तस्करी हो रही है और बोरी फटने की वजह से सड़कों पर चांदी बिखरी हुई नजर आ रही है। बता दें कि फिलहाल इस मामले में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, लेकिन किसी भी संभावनाओं से इनकार भी नहीं कर सकते हैं। इतना ही नहीं, इस तरह से कोई गैर कानूनी या फिर देश विरोधी साजिश भी रह सकता है। ऐसे में पुलिस को चौकन्ना रहने की जरूरत है। सड़क पर इस तरह से चांदी को बिखरा देख पुलिस भी हक्का बक्का रह गई, जिसके बाद उसने दल की तलाश करनी शुरू कर दी। लेकिन फिलहाल पुलिस के हाथ खाली हैं, क्योंकि उन्हें कोई सबूत नहीं मिल सका है जिससे चांदी के मालिक तक पहुंचा जाए। बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर बिहार में अलर्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में जल्द ही इस मामले में पुलिस को कोई ना कोई सुराग मिल ही जाएगा।